Good morning, students. Hope you all are doing well and safe. In the today lecture, we will discuss about the preservation of fungal culture, how the fungal culture are being preserved and why they are being preserved. First is fungal culture preservation is very essential step. Why? First, to maintain the viability, morphology, physiological and genetic integrity of the culture or the strains over the period of time. जो fungi है उसकी viability maintain करने के लिए, उसकी morphology maintain करने के लिए, उसके physiological characteristics maintain करने के लिए, उनकी genetic integrity maintain करने के लिए हमें cultures को preserve करना बहुत ज़रूरी है. Primary methods for culture preservation are continuous growth, drying and freezing. मेनली हम इन तीन मेथड्स को ही यूज़ करते हैं प्रिजर्वेशन के लिए और इनके मॉडिफिकेशन करके हम सेकेंडरी मेथड्स अप्लाई करते हैं. फर्स्ट इज कंटिन्यूस ग्रोथ. कंटिन्यूस ग्रोथ में क्या होता है, कल्चर्स आर ग्रोन ऑन अगार मीडियम रेपिटेटिवली अगेन एंड अगेन. सब कल्चरिंग की जाती है ताकि वो वाइबल रहे थ्रू आउट द पीरियड. और इसको स्टोर किया जाता है अराउंड 5 to 20 डिग्री सेल्सियस एंड दे आर सब कल्चर्स इन बिटवीन इंटरवल्स. एडवांटेज क्या है इस मेथड की, ये सिंपल है और इनएक्सपेंसिव है. नेक्स्ट इज ड्राइंग. इसमें क्या किया जाता है, जो फंजाई स्पोर्स प्रोड्यूस करते हैं रदर देन द रेस्टिंग स्ट्रक्चर्स, उनकी प्रिजर्वेशन के लिए ये मेथड ड्राइंग यूज किया जाता है. इस मेथड्स में आप जो कल्चर को सिलिका जेल में, ग्लास बीड्स में, सॉइल वगैरह में, उसमें एम्बेड कर देते हो और फिर उसकी ड्राइंग कर देते हो, देन दे आर प्रिजर्व्ड. और इस ये प्रिजर्वेशन मेथड्स से आप 11 साल तक एक फंगल कल्चर को प्रिजर्व कर के रख सकते हो. इस मेथड की एडवांटेज क्या है, ये भी सिंपल है और कोई ज़्यादा इक्विपमेंट इसमें यूज नहीं होता. नेक्स्ट इज फ्रीजिंग. फ्रीजिंग में क्या होता है, आप फ्रीज कर देते हो, लो टेम्परेचर प्रोवाइड करते हो फंगल कल्चर को. उसमें आप लो टेम्परेचर जब प्रोवाइड करोगे, मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स और फिजियोलॉजिकल फीचर्स में गेट टेम्पर्ड टू प्रिजर्व दैट फीचर्स. ऑल्सो क्रायो प्रिजर्वेटिव एजेंट्स आर यूज. इफ यू आर नॉट यूजिंग द क्रायो प्रोटेक्टेंट देन लिक्विड नाइट्रोजन इज यूज फॉर द प्रिजर्वेशन पर्पज. With the freeze drying or lyophilization, the culture are frozen and subsequently dried under the vacuum condition. And the freeze drying or freezing below -137 degrees Celsius are excellent method for the permanent preservation. So these three primary methods are further broadly divided into two kinds, short-term methods and long-term methods. This is the list of methods which are comes under short term as well as long term methods for the preservation of the fungal culture, such as periodic transfer, sterile mineral oil, sterile water, sterile soil or sand, silica gel, drying on organic substances, L drying and mechanical freezers or lyophilization and cryo preservation. These are the methods used for the preservation of the fungal culture. One by one, we will deal with these methods. First is the periodic transfer. Periodic transfer means धीरे धीरे periodically हम transfer करते जाते हैं पुराने वाले culture को नए वाले fresh culture में. Culture can be maintained by periodically transferring the previous stock to the fresh culture. Mainly many of the microbes remain viable for several weeks to month through this method. So advantage kya hai, easy hai, inexpensive hai, require no special equipment. But the disadvantage is that it is laborious process. You need to prepare culture again and again, and then you need to inoculate the process and keep it a check on this. But during the periodic transfer, they might get, you might get variation due to mutation, etc. And during the transfer process, you may get contamination also.
एंड इट इज टाइम डिमांडिंग, यू नीड टाइम फॉर दिस काइंड ऑफ प्रिजर्वेशन मेथड. सो दीज आर द डिसएडवांटेजेस ऑफ द पीरियोडिक ट्रांसफर. नेक्स्ट इज स्टोरेज बाय ड्राइंग. एज यू नो द ड्राइंग मेथड इज यूज मेनली फॉर द स्पोर स्टोरेज. पोर्स ऑफ द मोस्ट ऑफ द माइक्रोब्स आर सेंसिटिव टू फ्रीजिंग. फ्रीज ड्राइंग नहीं करते. सो डिफरेंट प्रोसीजर्स आर अडॉप्टेड फॉर ड्राइंग द स्पोर्स. फर्स्ट इज पेपर डिस्क. इन दिस मेथड व्हाट हैपन, द फंजाई इज प्लेस्ड ऑन अ स्टराइल पेपर डिस्क ऑफ अ थिक एब्जॉर्बेंट पेपर देन ड्राइड ओवर विद द फॉस्फोरस पेंटोक्साइड इन द डेसिकेटर. डेसिकेटर में हम फंगस को यूज कर देते हैं, फिर हम उसकी ड्राइंग करते हैं, फिर हम जेलेटिन डिस्क में करते हैं, फिर जेलेटिन होता है, हम फंगस सस्पेंशन को जेलेटिन में प्लेस कर देते हैं और उसकी ड्राइंग करते हैं. उसको डेसिकेटर में रख के धीरे धीरे वो ड्राई होता रहता है. एल ड्राइंग, हम क्या करते हैं, फंगस के स्मॉल एम्प्यूल्स बना लेते हैं, आर ड्राइड फ्रॉम लिक्विड स्टेट यूजिंग वैक्यूम पंप. वैक्यूम पंप यूज करके और डेसिकेटर यूज करके हम फंगस के स्मॉल एम्प्यूल्स बना लेते हैं, धीरे धीरे ड्राई करते हैं, एकदम से ड्राई नहीं करते, राइट. स्टोरेज बाय रेफ्रिजरेशन. रेफ्रिजरेशन मीन्स हम उसे कोल्ड रूम में रख देते हैं फंगल कल्चर को, अराउंड 4 डिग्री सेल्सियस. एट दिस टेम्परेचर उनकी जो मेटाबॉलिक एक्टिविटी होती है फंगस की वो स्लो डाउन हो जाती है और वो ग्रो नहीं कर पाते और वो उसी डॉर्मेंट स्टेज में पड़े रहते हैं. बट दिस काइंड ऑफ मेथड कैन नॉट बी यूज फॉर लॉन्ग टर्म बिकॉज टॉक्सिन प्रोडक्ट्स मे गेट प्रोड्यूस्ड ड्यू टू दिस स्टोरेज मेथड. So the advantage of this drying method is less expensive, used for specialized group of fungi that is which are spore producing. Disadvantage is perfection honi chahiye handling mein aur contamination ka risk rehta hai. In the long term methods, in the long term method mineral oil or liquid paraffin storage method is used. In this what happens, the liquid paraffin is used. And this paraffin is poured over the slant culture of the fungi. And after that, this is stored at the room temperature. Similarly, the mineral oil is also poured over the culture medium. And these are stored at preferably 0 to 5 degree Celsius. क्या करते हैं, हम एक petri dish ले लो, चाहे slant culture, test tube में slant culture ले लो. उसके ऊपर आप paraffin डाल देते हो या mineral oil डाल देते हो और फिर उसको लो टेम्परेचर पे रख देते हो उसको स्टोर होने के लिए. और ये आपका मेथड आप 8 से 12 साल तक आपकी फंगल कल्चर को स्टोर करने में हेल्प करता है. ये मेथड में क्या होता है, आपकी ऑक्सीजन जो होती है वो कट हो जाती है माइक्रो ऑर्गेनिज्म से और जिसके कारण वो उसकी मेटाबॉलिक ग्रोथ नहीं हो पाती और जिस स्टेज में है वो उसी स्टेज में अरेस्ट हो जाता है. एडवांटेज क्या है, ईजी है, लेस एक्सपेंसिव है, कोई स्पेशल इक्विपमेंट नहीं चाहिए, कंटेमिनेशन कम होती है और वायबिलिटी रहती है आपकी 32 सालों तक. जबकि डिसएडवांटेज क्या है, डज नॉट वर्क वेल फॉर ऑल फंजाई. सारे फंजाई के लिए ये काम नहीं करता, ग्रोथ को रिटार्ड कर देता है, ग्रोथ स्लो हो जाती है और थोड़ा मैसी भी हो जाता है. बट कंटेमिनेशन का रिस्क हो सकता है. देन स्टोरेज इन स्टराइल सॉइल. जैसे आपने पैराफिन को कल्चर पे पोर किया था, इसमें क्या होगा, आपको जो सॉइल होगी उसको ऑटोक्लेव करने के बाद, दो बार ऑटोक्लेव करने के बाद उसमें आप 1 ml स्पोर सस्पेंशन डाल देते हो और उसको रूम टेम्परेचर पे रख देते हो 5-10 दिनों के लिए. इनिशियल ग्रोथ पीरियड अलाउज द फंगस टू यूज द अवेलेबल मॉइस्चर एंड ग्रेजुअली इट बिकम डॉर्मेंट. फिर उन बॉटल को 10-5 दिनों के बाद आप रेफ्रिजरेट कर देते हो, स्टोर कर देते हो और ये मेथड आपका 70-80 साल तक आपके ऑर्गेनिज्म की वायबिलिटी बनाए रखता है. सो दिस मेथड इज यूज फॉर स्पोरुलेटिंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म सच एज पेंसिलियम एक्सेट्रा. देन स्टोरेज इन सिलिका जेल.
सिलिका जेल में क्या होता है, माइक्रोब्स कैन बी स्टोर्ड इन सिलिका पाउडर एट लो टेम्परेचर, फिर उसकी डेसिकेशन की जाती है लो टेम्परे, इसमें क्या होता है, क्विक डेसिकेशन एट लो टेम्परेचर विच अलाउ द सेल टू रिमेन वाइबल फॉर अ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम। ये कौन कौन सी फंजाई को यूज करने के प्रिजर्व करने के लिए यूज किया जाता है, सेक्रोमाइसिस सर्वेसाई एस्परजिलस सुडोमोनास एस्चेरेशिया कलाई, दीज आर द सम बैक्टीरिया ऑल्सो, सो यू कैन फोकस ऑन द फंजाई पार्ट। सो दीज स्टेराइल सॉइल सैंड और सिलिका मेथड हैव सिमिलर काइंड ऑफ एडवांटेजेस, दैट इज दे आर लेस एक्सपेंसिव, टेक्निकली सिंपल, नो इक्विपमेंट इज रिक्वायर्ड एंड प्रोड्यूस यूनिफॉर्म कैन प्रोड्यूस यूनिफॉर्म इनोकुलम। बट डिसएडवांटेज क्या है, वायबिलिटी इनकी कम रहती है, सिर्फ ये स्पोरुलेटिंग फंजाई के लिए ही काम आती है, बाकी फंजाई के लिए नहीं आती। देन द लायोफिलाइजेशन, लायोफिलाइजेशन में क्या होता है, आप वैक्यूम ड्राइंग करते हो और साथ में आप एक लायोफिलाइजर यूज करते हो, लायो प्रोटेक्टेंट यूज करते हो। इट इज अ वैक्यूम सब्लिमेशन टेक्निक, इन दिस टेक्निक फ्रीज ड्राइंग प्रोडक्ट आर हाइड्रोस्कोपिक एंड मस्ट बी प्रोटेक्टेड फ्रॉम मॉइस्चर ड्यूरिंग द स्टोरेज। फॉर फ्रीजिंग द सेल इन द मीडियम दैट कंटेन लायो प्रोटेक्टेंट एंड देन पुल्ड पुलिंग द वॉटर आउट यूजिंग द वैक्यूम सेल आर एक्सटेंसिवली प्रिजर्व। सो इसमें क्या होता है, आपके जो फंगल कल्चर होते हैं उसको पहले आप लायो प्रोटेक्टेंट में रखते हो, फिर धीरे धीरे वैक्यूम यूज करके उसमें से सारा वाटर निकाल लेते हो। इस प्रोसेस से फिर उसको आप बाद में लो टेम्परेचर पे 0 to -20 डिग्री सेल्सियस पे आप रख देते हो, वो पाउडरी फॉर्म में बन जाता है आपका कल्चर। तो इस लायोफिलाइज्ड कल्चर्स को आप अप टू 20 ईयर्स और मोर देन 20 ईयर्स आप यूज करते हो। जो आपके कल्चर हमें अवेलेबल मिलते हैं, जो जैसे इंटेक से हम कल्चर प्रोक्योर करते हैं या AICTE से प्रोक्योर करते हैं कल्चर, वो लायोफिलाइज्ड फॉर्म में ही होते हैं, फ्रीज ड्राइंग, पहले आप फ्रीजिंग करते हो फिर उसकी ड्राइंग करते हो वैक्यूम से। क्लियर। लायोफिलाइजेशन की एडवांटेज क्या है, वायबिलिटी बहुत अच्छी है, इंश्योर प्रोटेक्शन अगेंस्ट कंटेमिनेशन, कोई कंटेमिनेशन नहीं होती, वर्क्स वेल फॉर ऑल फंजाई। बट डिसएडवांटेज क्या है, एक्सपेंसिव टेक्निक है, कॉम्प्लेक्स है, मैनी कॉपीज आर नीडेड एज सम आइसोलेट फेल टू सर्वाइव। देन द क्रायो प्रिजर्वेशन, क्रायो प्रिजर्वेशन में क्या होता है, क्रायो प्रोटेक्टेंट होता है, उसमें आप फंगल कल्चर को प्रिजर्व कर लेते हो, जैसे लिक्विड नाइट्रोजन, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को फ्रीज कर लेते हो लिक्विड नाइट्रोजन में इन द प्रेजेंस ऑफ स्टेबलाइजिंग एजेंट एंड देन दीज माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आर केप्ट एट लो टेम्परेचर एंड दे कैन बी वाइबल फॉर 10 to 30 ईयर्स। जब आप कल्चर प्रिजर्वेशन करते हो, क्या प्रोसेस है उसका, कल्चर प्रिजर्वेशन का, जो लाइव कल्चर आपने जैसे कोई फंगल कल्चर आइसोलेट किया उसको आप प्रिजर्वेशन प्रोसेस के लिए भेजोगे, फिर आप मेथड सिलेक्ट करोगे मैंने कौन सा मेथड यूज करना है, ये किस तरह की फंजाई है, स्पोरुलेटिंग है नॉन स्पोरुलेटिंग है, उस टाइप से आप मेथड सिलेक्ट कर लोगे। फिर आप हर एक फंगल कल्चर की 5 कॉपीज बना लोगे प्लस एक कंट्रोल चेक कॉपी बना लोगे, फिर उस कल्चर को प्रिजर्व करने के बाद उसकी क्वालिटी और प्योरिटी की चेकिंग होती है, अगर वो फिर स्टोरेज के लिए जाता है एंड लोकेशन अलग अलग लोकेशन पे जाता है, फिर उसको रजिस्टर किया जाता है, स्ट्रेन को नोट किया जाता है भी यहाँ पे ये स्टोर है, इस तरह से इसको स्टोर किया गया था, ये मेथड अप्लाई किया गया था, इतने सालों के लिए ये स्टोर किया जा सकता है, ये सारा कुछ उसमें अप्लाई किया जाता है। अगर वो उसकी क्वालिटी अच्छी ना हो तो वो कल्चर रिजेक्ट भी हो सकता है। मेंटेनेंस, आपने अब स्टोर प्रिजर्व कर प्रिजर्वेशन मेथड लगा लिया, उसको रख दिया स्टोर के लिए, मेंटेनेंस में क्या होगा, मेंटेनेंस के अपने मेथड्स होते हैं, उनके डाटा फॉर द स्टोरेज डिफिकल्टी, टाइम सेटिंग फॉर द मेंटेनेंस, जनरेटिंग अलर्ट्स, क्वालिटी चेक, ठीक है, और ये सारी चीजें मेंटेनेंस में देखी जाती हैं, उनको कल्चर को मेंटेन किया जाता है, पीरियोडिकली उसको चेक किया जाता है। देन कंक्लूजन, हम क्या कंक्लूड करते हैं इस प्रिजर्वेशन टेक्निक से, भी आप कोई भी प्रिजर्वेशन टेक्निक लगाओ बट उसकी रूटीनली चेकिंग होनी चाहिए,
each batch of newly preserved culture should be routinely checked to ensure their quality, and preservation is very essential for in the field of science. So thank you for the today lecture.